टोमेटो पाउडर की रेसिपी शेयर करने वाले हैं। सन ड्राइड टोमेटो पाउडर बनाएंगे आज हम। मार्केट से काफ़ी महंगे दामों में मिलता है। इसे आप कम लागत में घर पे ही आसानी से बना सकते हैं। काफ़ी सारे यूजेस हैं इसके, और इसके यूजेस क्या हैं, इसे कैसे स्टोर करना है और ये किस तरीके से लॉन्ग टाइम तक प्रिजर्व रहेगा, सभी चीज़ें हम आपको आगे वीडियो में बताएंगे। ये वीडियो होने वाली है बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल, तो ज़रूर देखिए पूरी वीडियो। और अगर वीडियो अच्छी लग जाए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। टोमेटो पाउडर बनाने के लिए हमने 1 केजी के करीब एकदम फ्रेश और फॉर्म टमाटर लिए हैं। टमाटर थोड़े से टाइट हों तभी बेहतर है। आप इसके लिए हाइब्रिड या फिर देसी कोई भी टमाटर इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर टमाटर एकदम लाल होंगे और थोड़े से फॉर्म और टाइट होंगे तो रिज़ल्ट अच्छे मिलेंगे आपको। आइए देखते हैं कैसे बनाएंगे टमाटर का पाउडर। टमाटर को अच्छे से वॉश कर लेना है। उसके बाद